वेलकम बैक शुभी एंड ममा। जब भी हमारे बच्चे को कोल्ड कफ, पेट में दर्द, पेट में कीड़े, दांत निकलते हैं, उस टाइम पे उन्हें अच्छा महसूस करने में मदद करने के लिए हम कोई ना कोई होम रेमेडी जरूर ट्राई करते हैं। हम सभी जानते हैं कि जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं उनकी इम्यून सिस्टम बहुत ही वीक होती है। जैसे ही वेदर चेंज होता है, स्पेशली विंटर में बेबीज के जो कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है वो बढ़ जाती है। न्यूबॉर्न बेबी ही नहीं, उनसे बड़े बच्चों में भी इस टाइम पे कोल्ड कफ उनमें भी बढ़ जाता है। तो आज मैं जो है आप लोगों के साथ 0 से 5 साल तक के बच्चे के कोल्ड कफ के लिए होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, जिसे मैंने पर्सनली अपनी बेटी पे ट्राई किया है। बीइंग अ न्यू मदर मुझे भी बहुत प्रॉब्लम हुई थी जब मेरी बेटी को फर्स्ट टाइम कोल्ड कफ हुआ था। उस टाइम पे मेरी मदर इन लॉ ने मुझे एक रेमेडी सजेस्ट की थी, जिसे मैंने अपनी बेटी पे ट्राई किया और मुझे जो उसका जो इफेक्ट था वो बहुत अच्छा दिखा। नेक्स्ट मॉर्निंग बहुत फर्क पड़ा उसके कोल्ड कफ में। 2 to 3 डेज के बाद उसका कोल्ड कफ बिल्कुल ठीक हो गया। तो चलिए देखते हैं कि आखिर ये रेमेडी है क्या। इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा, क्योंकि इस रेमेडी को बच्चे के किस बॉडी पार्ट पे किस तरीके से अप्लाई करना है ये मैं आपको बताऊंगी। अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो प्लीज इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए देखते हैं ये रेमेडी आखिर है क्या और इसे कैसे तैयार करना है। रेमेडी तैयार करने के लिए हमें चाहिए 1 टेबलस्पून अजवाइन पाउडर, 2 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल, 1 टेबलस्पून टर्मरिक पाउडर। सबसे पहले हम लेंगे मस्टर्ड ऑयल। ये ऑयल को हमने गर्म नहीं किया है, ये ऐसे ही कच्चा है। 2 टेबलस्पून। इसमें हम लेंगे 1 टेबलस्पून अजवाइन पाउडर, इसमें हम डालेंगे टर्मरिक पाउडर, इस तरीके से। इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारा पेस्ट जो है बनके तैयार हो गया है। ये अब लगाने के लिए तैयार हो गया है। ये देखिए इस तरीके से। इस पेस्ट को तैयार करने के बाद हमें बच्चे के बेड पे पुरानी बेडशीट या टॉवेल को बिछा के उस पे बच्चे को लिटा देना है। जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं उनके सिर में एक सॉफ्ट स्पॉट होता है, उसी सॉफ्ट स्पॉट पे हमें जो है ये पेस्ट जो है यूज करना है, वहीं पे लगाना है। जो ऑयल है वो उसे इधर उधर फैलने नहीं देना है, हमें अपनी उंगलियों की हेल्प से वहीं पे सॉफ्ट स्पॉट पे ही इकट्ठा करके रखना है। आप देखेंगे कि जो ऑयल है वो धीरे धीरे बच्चे के सिर में एब्जॉर्ब हो जाएगा। इसे पूरी रात तक आप लगे रहने देना है। सुबह में इसे आप वाइप कर दीजिए और उसके बाद से जो है ये रेमेडी आप बच्चे के फर्स्ट ईयर में ही नहीं, आगे 5 ईयर तक यूज कर सकते हैं। मेरी बेटी नेक्स्ट मंथ 4 ईयर की हो जाएगी। आज भी जब भी उसमें कोल्ड कफ के थोड़े से भी सिम्टम दिखते हैं, मैं इस रेमेडी को यूज कर लेती हूँ और जो उसका कोल्ड कफ है वो वहीं रुक जाता है, वो आगे नहीं बढ़ता है। इस रेमेडी को आपको बच्चा जब सो रहा हो तभी यूज करना है, नहीं तो जब बच्चे जगे होते हैं तो फिर अपनी गर्दन इधर से उधर करते हैं, अपना हाथ ना सिर के ऊपर ले जाते हैं, तो ये जो पेस्ट है उनकी आंखों में जा सकता है, जिससे उन्हें परेशानी हो सकती है। तो हो सके तो जब बच्चा सो रहा हो दिन के टाइम में या फिर रात में, तभी हमें ये पेस्ट जो है अप्लाई करना है बच्चे के ऊपर। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।